नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल गौतम के ब्लॉग्स में। और गौतम के ब्लॉग्स में आज बात करेंगे कि ऐसे योगा के बारे में जिसे आप मेडिटेशन का भी फॉर्म कह सकते हैं, जिसमें आपकी जो ओवरऑल हेल्थ है वो सिर्फ इसी से भी मेंटेन हो सकती है। थोड़ी बहुत आप वार्म अप चाहें तो कर सकते हैं। बाकी जो अगर जिसको ज़्यादा समय नहीं मिलता है, स्पेशली जो शहरों में रहते हैं लोग, उनको क्या होता है, समय मिलता नहीं है ज़्यादा, या ऐसे लोग जो कंप्यूटर वगैरह पे ज़्यादा काम करते हैं, उस तरह के लोगों के लिए सबसे बेस्ट मेडिटेशन है। आप देख सकते हैं पीछे मेरा से पीसी रखा हुआ है, तो मैं क्योंकि ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करता हूँ तो इसलिए मैं इसको रेगुलर करता हूँ, तो मैं इसको आपको रिकमेंड भी कर रहा हूँ। इसमें आपको क्या करना, ये एक्चुअली क्या होता है, हमारी जो बॉडी है वो 3 गुणों से बनी है, वात, पित्त और कफ। ये जिसके बैलेंस रहेंगे उसे कोई रोग होगा ही नहीं, ऐसा समझिए। जिसका एक भी जो चाहे बात बिगड़े, पित्त बिगड़े या कफ, इनमें से कोई भी एक बिगड़ेगा तो उसे हेल्थ रिलेटेड इशू आने स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे अगर किसी का बात बिगड़ा है तो उसको गैस की प्रॉब्लम्स होंगी, किसी का पित्त बिगड़ा है तो उसके मान लीजिए चैट बोलते हैं हमारे यहाँ, तो पता नहीं आपके यहाँ पर, चैट, फोड़े, फुंसी, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो आपको होने लगेंगी। और अगर किसी का कफ बिगड़ा है तो उसको खांसी होगी, नज़ला, जुकाम, सिर में दर्द, इस तरह की चीज़ें ज़्यादा होंगी। तो अब इन तीनों को बैलेंस करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, खाने के लिए आयुर्वेदा में बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। ख़ास तौर से आंवला जो है वो तीनों में काम करता है। अगर मैं बात करूँ खाने पीने की, लेकिन क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं योगा के बारे में, क्योंकि योगा अपने आप में एक संपूर्ण ज्ञान है इस चीज़ों के लिए कि आप हेल्थी लिविंग कैसे रह सकें। तो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि योगा के थ्रू अपने वात, पित्त और कफ तीनों को बैलेंस कैसे करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ये आपके दोनों हाथ हैं, इसमें आपके एक जो थंब है, अंगूठा, इसको लेना है। उसके साथ उसकी साइड की जो 2 उंगलियां हैं, ये इनको रखना है अंगूठे के साथ, थोड़ा हल्का सा प्रेशर करना है इसको आपस में। और उसके बाद ये जो 2 फिंगर्स बची हैं आपकी, इनको आप अपने यहाँ पे हथेली पे टच करेंगे इस तरह से, ओके। और इस तरह से अपने गोड़ों पर रख लोगे, राइट। उसके बाद कमर अपने स्ट्रेट करेंगे और इस तरह से करेंगे।